दोस्तों आज की इस पॉडकास्ट में जो हमारे गेस्ट है इन्होंने आईआईटी ड्रॉप आउट करके अपना एक स्टार्टअप बनाया। आज हम लोग इस पॉडकास्ट में बात करेंगे, आप देखेंगे कि कैसे वो जेई की तैयारी करके आईआईटी तक पहुंचे और आईआईटी में जाने के बाद ऐसा क्या हुआ कि उन्हें आईआईटी ड्रॉप आउट करना पड़ा और अपना स्टार्टअप चालू किया। इनफैक्ट उनका स्टार्टअप वीसी बैक्ड है, तो हम लोग देखेंगे कि कैसे एक कॉलेज से निकला हुआ स्टार्टअप को वीसी बैक करता है, क्या प्रोसेस होता है, क्या क्या स्टेप्स होती है जो आपको ध्यान रखना चाहिए अगर आप वीसी फंडिंग के लिए जा रहे हैं। तो इस पॉडकास्ट को एंड तक जरूर देखिएगा अगर आप एक एस्पायरिंग एंटरप्रेन्योर है, अगर आप एक स्टूडेंट है, या अगर आप एक वो है जिसे यकीन है या जिसे लगता है कि वो आगे जाकर इंडिया के लिए, वर्ल्ड के लिए नेक्स्ट बिग थिंग बना सकते हैं। लाइक ही इज डूइंग, मिस्टर आर्का दत्ता, ही इज द को-फाउंडर एंड चीफ प्रोडक्ट ऑफिसर ऑफ चेन रिस्क। आराम से बैठ जाइए, एंजॉय कीजिए इस पॉडकास्ट को, एंड तक देखिए, बहुत मजा आने वाला है। रिलैक्स कीजिए, एंजॉय कीजिए पॉडकास्ट को। Yeah, so Arka bhai, please, would you like to introduce yourself? Yeah, thanks for me being for having me here. Really excited to share my journey with all of you. And I believe for the last few years, I've been hustling too hard in specific domains. I think you'll learn something out of this. So putting a brief introduction of myself, I have been a developer for a few years. I have been doing some product stuff for a few years, then into consultancy as well. And then I finally decided ki haan mujhe kuch apna karna hai. And then I started building a startup. I dropped out of college last year. And apart from the doing the business stuff, which we'll of course discussing in the podcast, I love to play chess. Started focusing a lot on fitness, doing kickboxing and all. So yeah, doing a lot of things these days after dropping out. So definitely looking forward to have your questions and adding some value to all of you. Yeah. Absolutely. So सबसे पहले तो सवाल हमारे माइंड में ये है कि आपने IIT ड्रॉप आउट क्यों किया? उसके पीछे का मेंटालिटी, उसके पीछे का थॉट प्रोसेस अगर आप बताना चाहेंगे तो बहुत ज़्यादा, मतलब एक क्लैरिटी मिलेगा कि कब जाकर समझ में आता है। एक तो IIT जाने से पहले बहुत ज़्यादा घसना पड़ता है जो कि सब जानते हैं, और उतने घसने के बाद जब कोई IIT से ड्रॉप आउट ले लेता है तो बहुत बड़ा डिसीजन होता है। तो वो डिसीजन के पीछे अगर कोई रीज़न है तो वो रीज़न जानना चाहेंगे। जी डेफिनेटली। सो बिफोर आई यू नो कम टू द एग्जैक्ट पॉइंट ऑफ ड्रॉप आउट, तो इट विल बी बेटर इफ यू अंडरस्टैंड द एंटायर मेंटालिटी बिहाइंड इट एंड हाउ द एंटायर सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स लेड टू दैट पर्टिकुलर डिसीजन। So if you know, like our college, I'm from IIT Guwahati, so we have a history of around 25 years and we have around 1,000 students each year who study in different disciplines. And it's the first case which has happened where anyone has dropped out within the curriculum and got a VC funding. So I didn't know about this statistic. So when I went to the academic office and said ki I want to apply for a year drop, mujhe ek saal pursue karna hai startup, because 1 year back it was in a very nascent stage. It still is in, but wo tab aur pointers nahi the. So I was like, okay, give me a year drop. So wo log kahe ki ab tak jitna application hua hai, it has all been due to medical leaves or to sanction ho gaya hota hai. But for startup, this is the first case. So definitely, I'm not stating like I'm better than every of the alums who has passed out, but definitely the sequence of events which led to is very important, and also the entire macroeconomic situation we are in. We definitely are in a better space to make money, build startups than someone who did it 10 to 20 years back. So understanding the entire part of it, as you said about the JEE, I prepared from Kota. So I have literally dedicated my 2 years of my life just to get into IIT. And not only me, my parents have been very intrinsically involved because I'm the only child. So unke liye bahut difficult decision tha waise 16 saal mein chhod dena. Also coming from a Bengali family, it's not very common. Mere brothers ya aaspaas aisa generally nahi hota. Agar hota bhi hai to like the parents go with them and live with them. Right. Conservative hota hai usme. So definitely it has been difficult kyunki hamara jo 2 saal gaya entire family mein it was revolving around ki ha ye ja raha hai bahar padhne ja raha hai, so IIT is the stuff which will like, elevate the entire family status and all. But for me, what I understood is for me the entire process was very important. At class 10 I didn't have much idea of IIT, to be honest. IIT Bombay ke bare mein I only heard about, but okay. Uska jo society स्टेटस होता है, लाइक देन जॉब कितना मिलता है, सैलरी वगैरह, आई वॉज टोटली अनअवेयर ऑफ दैट. मुझे उस टाइम पे ये होता है हर एक मिडिल क्लास फैमिली में या तो आप
मेडिकल ले लो या आईआईटी ले लो, प्रिपरेशन कर लो. सो आई चोज आईआईटी बिकॉज आई डिडंट लव बायोलॉजी. तो इससे ज्यादा मैंने सच में कुछ नहीं सोचा था. और ये बहुत बच्चों का रीजन होता है मेडिकल नहीं लेकर आईआईटी या जेईई का तैयारी करना, बिकॉज दे हेट बायोलॉजी. हाँ, मतलब अगर बहुत प्रोडिजी टाइप है कि लाइक उसको फोर्थ में समझ में आ गया ही विल बिल्ड रोबोट्स मशीन्स, वो अलग बात है. ही वांट्स टू बी एन इंजीनियर, या कोई बड़े भैया होंगे जो आईटी क्रैक कर रहे होंगे, ही विल से ओके यू गेटिंग सच प्रिविलेजेस, देन वो बात अलग है. नहीं तो इट्स डेफिनेटली आइदर ऑफ द टू. तो और एक रीजन डेफिनेटली था मुझे, मुझे दो चीज जानना था. एक तो कि सब्जेक्ट क्या क्या पढ़ना है डेफिनेटली, दैट आई न्यू. और दूसरा, मैंने दो कॉल लगाया था, एक भैया थे जो मेडिकल पढ़ रहे थे, एक आईआईटी में पढ़ रहे थे. तो मुझे प्रोसेस समझना था कि फाइनली मैं अगर दो साल पढ़ू गेटिंग टू अ कॉलेज तो जॉब कब मिल रहा है, क्योंकि तब स्टार्टअप ऑफकोर्स नहीं था दिमाग में, ऐसा सोचा भी नहीं था कि बिजनेस बनाएंगे. तो इट वॉज लाइक जॉब कब मिलेगा. तो आईआईटी में इज लाइक 4 years, 4 साल में आपको एक अच्छा तनख्वाह मिल रहा है. बट यहाँ पे इज लाइक अ लॉट मोर स्ट्रगल, लाइक 30 साल के बाद भी यू आर डूइंग सम प्रैक्टिशनिंग. अब वहाँ पे बाद में यू कैन मल्टीप्लाई द अमाउंट राइट इन मेडिकल, बट वो इनिशियल टाइम फ्रेम बहुत प्रॉब्लम की बात है. सो आई डिडंट वांट टू एंगेज इन समथिंग दैट टेक्स सो लॉन्ग टू ब्लॉसम. मुझे पर्टिकुलर, कुछ लोग ऐसा होता है कि दे डू नॉट वॉन्ट टू सी दोज कटिंग बॉडीज एंड ऑल फिर स्पेसिमेंस के साथ. बहुत लोग बोलते हैं ब्लड से दिक्कत है, मुझे ऐसा कुछ दिक्कत नहीं था. पर्टिकुलरली टाइम फ्रेम से दिक्कत है कि आप 6 साल में ऐसे ही कर रहा हूँ, मुझे जल्दी चाहिए था, जो भी होगा जल्दी चाहिए. तो आईआईटी उसमें भी इट हेल्प्स. तो दैट वाज द मेन पॉइंट कि मैंने स्टार्ट कर दिया. सो द एंटायर 2 years वाज वेरी यू नो आई ओपनिंग फॉर मी, क्योंकि आप जब घर पे रहते हो तो आपका कोई पॉइंट ऑफ रेफरेंस होता है कि आप स्कूल में जो बच्चा पास में बैठा होता है यू कंपेयर विद हिम. एंड मोस्ट ऑफ द टाइम्स इफ यू आर फ्रॉम टायर 2 cities इवन टायर 1 cities, अगर आप स्कूल में जा रहे हो then the competition is very minimal. So you'll see like you are better, you might be better than most of them, but you are still in national level, you are nothing. So wo bahut logo ka hota hai ki unko jaise mere bhi school mein, my school is good, but definitely when it comes to IITs and all utne acche results nahi aaye, right? So those who are like talking in school and thinking okay I'll get a great rank, but that won't happen actually. But they understand that maybe jab wo JEE mains denge tab they will understand okay now I am too late. So, मेरा वो पहले खुल गया था. Like when I was in class 11, when I was giving a couple of exams, I understood like there's so many people better than me, even in Allen. So I studied in Allen. So then you understand, okay, if this is a sample set and you are like around 100 or 200 in that, when you extrapolate it to let's say 10 lakh students, you might not stand a decent chance of being in any IIT. So that's where I started. और फिर entire preparation ऐसे हुआ, बहुत हार्डवर्क की बात है, डिसिप्लिन की बात है, एवरीवन नोज दैट, आई वोंट डीप डाइव इनटू दैट. बट फिर आता है कि आई गॉट इनटू आईआईटी, फिर आपका जो एंटायर इमेज होता है कि भाई आईआईटी ऐसे होगा वैसे होगा, बट दैट आई कुडंट फील फर्स्ट ऑफ ऑल बिकॉज इट वॉज ऑनलाइन. तो मैं आई स्पेंड द 1.5 years इन व्हाट्सएप ग्रुप्स, एंड दैट वॉजंट रियली didn't really give me the feeling and vibe of an IIT. What I pictured, कि मेरा picture ये था कि बहुत innovation होगा, there will be lot of not exactly startups but in tech innovation particularly, because I come from totally academic stuff. तो आप ये कहना, तो आप ये कहना चाह रहे हैं कि आपने जो भी startup chain risk जो भी बनाया है उसमें IIT का कोई हाथ नहीं है? Nothing. Okay. So if I like break down everything for you, you'll understand. But मेरा पर पर्टिकुलरली ये था कि हाँ, मतलब टेक के बारे में होगा, वेब 3 वगैरह तो कुछ आइडिया नहीं था, बस इतना ही था कि लोग लाइक देयर वाज लॉट ऑफ कंपटीशन, क्योंकि एलन में जो कंपटीशन आई हैव सीन फॉर ईच ऑफ दिस रैंक्स, द कट थ्रोट कंपटीशन जो होता था, सर जो पुश करते थे, कुछ लोग उसको नेगेटिवली लेते हैं, बट फिर आप पुश नहीं रहेगा तो आप कुछ कर नहीं पाओगे, सच बताऊं तो. बट आई फील कि अब जो इल्ड कर जाएगा, दैट्स हाउ दे हैव बीन वायर्ड. तो फिर वो they cannot do something until you really exert yourself 100%, right? So, right. The entire environment. So, wo push IIT mein nahi tha, because what I understood, okay, sab yahan pe jo bhi aa gaye, they are of course brilliant minds, but sabka ye tha ki placement lag jayega. 24 lakh around, it's average set CTC, aur us wo bhi hame kuch mahine baad samajh mein aa gaya ki you need 2 to 3 months of preparation. Usme agar aap coding kar le to theek se to ho jata hai. Like you do not need to be वेरी सुपर स्मार्ट, ठीक है, सी जी पी भी आप 8 के अराउंड, मेरा 8 होके मैं छोड़ रहा हूँ, इवन आफ्टर डूइंग ऑल दिस स्टार्टअप्स एंड ऑल, मैंने एक हफ्ते से ज्यादा कभी नहीं पढ़ा. तो इट्स लाइक
है फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस की नहीं जरूरत होता, वो भी इलेक्ट्रॉनिक्स में, विच एक्चुअली डिमांड्स मोस्ट अमाउंट ऑफ एफर्ट्स, चेकिंग भी डिफिकल्ट होता है. तो मोस्ट ऑफ द ब्रांचेस दे आर वेरी चिल, तो एंटायर जो माहौल था, वी कैन टॉक मोर ऑन दैट, बट बेसिकली इट वाजंट वे द वे आई थॉट, और मुझे लाइक माइंडेड लोग मिल नहीं रहे थे. वो मेरी भी गलती हो सकती है, बिकॉज मेनी पीपल फाइंड दोज पीपल. ऑफकोर्स आई हैड गुड फ्रेंड्स, आई स्टिल हैव, बट लाइक माइंडेड पीपल, मतलब ये कह रहा हूँ कि जो मेरे जैसे सोचे कि कुछ उखाड़ के आना है आउट ऑफ दिस कॉलेज, राइट, दैट्स हाउ आई ट्राइड. मतलब मुझे क्लास 10 तक भी पापा पुश करते थे, फिर वहाँ पे जब चला गया टीचर पुश करते थे, तो ऑलवेज ये था कि कुछ करना, ऐसा नहीं चार साल बैठ गया फिर जॉब लग गया, तो दैट वाजंट द थिंग, राइट. तो to answer your question, I think it's a big answer, but I'll end it with this. Like when I understood that the way IIT works and every student is working, this is not what I align with, or my core beliefs align with that. So फिर मैंने बाहर ढूंढने start किए लोग out of college, और क्या technologies हो रहे, and that's how the entire journey of my entrepreneur journey started in my second year of college. Okay, और आपने dropout कब लिया था? मैंने थर्ड ईयर पे ड्रॉप किया था. मतलब एक साल के अंदर में आपने फिगर आउट किया, अपने स्टार्टअप बिल्ड किया, और आपने डिसीजन बना लिया कि ड्रॉप आउट लेना. हाँ, मतलब इट्स नॉट दैट फास्ट. मतलब ये हुआ था लाइक अराउंड, मैं जब कॉलेज फर्स्ट टाइम गया, इट वाज अराउंड 1.5 इयर्स ऑफ माय कॉलेज हैज बीन कंप्लीटेड इन ऑनलाइन. तो फिर जब मैंने कॉलेज गया, देन आई वाज डूइंग सॉर्ट ऑफ इंटर्नशिप और फेलोशिप विद पॉलीगन, व्हिच इज वन ऑफ द बिगेस्ट blockchains in the space. India से that's the largest blockchains. Founder Sandeep is also an Indian. तो वहाँ पर मैंने 3 महीने काम किया था. That was when my second year was ending. ठीक है, that was around August 2022, I guess, yeah. After that, I became co-founder through LinkedIn. तो उस time पर of course it wasn't like हाँ मतलब startup करना है, but a lot of internal stuff happened which I might not disclose here, but which really changed my perception, क्योंकि मुझे second year end तक startup नहीं करना था. I was looking for internships only. तो जब मैंने Polygon internship लिया था, I also got internship in Walmart. ठीक है, and that's also one thing, I didn't take any help from college. मुझे ऐसा था कि मतलब stupid हो सकता है, but मुझे लगा कि नहीं बैठूंगा, मैं खुद से जो होगा कर लूँगा. तो मैंने ऑन कैंपस इंटर्नशिप हुआ था, उसमें आई डिडंट सिट, आई डिडंट इवन अप्लाई. तो मैंने सीवी भी सबमिट नहीं किया था. अच्छा. मुझे ऐसा था कि ये ऑफर तब नहीं आया था, आई वाज स्टिल प्रिपेयरिंग फॉर दिस कोडिंग एंड ऑल, बट डीएसए मुझे बहुत बेकार लगता था. आई डिडंट फाइंड एनी सेंस इन द एंटायर स्टफ पीपल वर डूइंग. तो उसमें भी बहुत मतलब तब मेरे पास कुछ नहीं था, तो मैं आई कुडंट रियली raise my points कि ये नहीं करना तो क्या करना है, but अभी मैं बोल सकता हूँ कि कर सकते हो, but उस time पे दोस्त से बोलता था like you are doing like spending so many hours into lead code and all. तो फिर again like the same mentality जब medical और JE का हुआ, I'll ask like how long will you do this. तो उन many people had their roadmap fixed. तो ठीक है, मुझे job लग जाएगा फिर मैं छोड़ दूँगा. फिर कंपनी में जाके एक बार जब when you get the job, most of them had this mindset कि तब मैं छोड़ दूंगा. तो मुझे लगा कि इतना 2 साल जो भी कर रहे थे कि आप लीड कोट वगैरह कर रहे हो, बट उसका एन गोल बस एक जॉब लेना ही है. तो आई कुडंट वाइब विद दैट. मैंने स्टार्ट किया था, रेटिंग भी ठीक ठाक हो गया था 1600 के अराउंड, बट फिर फील नहीं आया कि मज़ा नहीं आ रहा कि कुछ बना तो नहीं रहे. इट्स लाइक ठीक है, मतलब वही ट्यूटोरियल देख रहे हैं फिर आके ये कर रहे हैं, तो बहुत बोरिंग फेज था. तो फिर मुझे वो एक्सप्लोर कर रहा था वेब 3 में, देन आई गॉट दिस इंटर्नशिप. जब मुझे पॉलीगन में मिल गया, देन आई स्टॉप प्रिपरेशन ऑफ ऑल दिस डीएसए. फिर मैं टोटली इनटू वेब 3 घुस गया, एंड देन वॉलमार्ट पे वैसे मैं गया था, लाइक आई वर्क फॉर 3 मंथ्स, बट दैट वाज ऑफ कैंपस. तो ओके, दैट्स द पॉइंट. बट हां, टू आंसर योर क्वेश्चन, मेरा जर्नी इन वेब 3 स्टार्टेड अराउंड वही अगस्त के अराउंड, डेवलपमेंट जर्नी. बिफोर दैट आई वॉज ऑलरेडी इंट्रोड्यूस टू वेब 3, बट डेवलपमेंट मैंने किया. फिर वी बिल्ड द फर्स्ट, इट वॉज नोन एज अंसनाल. फिर अंसनाल में हमने कुछ काम किया था अराउंड टेक्निकल सिक्योरिटी, वो 1 साल किया, एंड फाइनली गॉट फंडेड इन सेप्टेम्बर लास्ट ईयर. तो उसके बाद आई ड्रॉप. सो या एंटायर जर्नी टुक अराउंड 1-1.5 years. इफ यू आर ओके, डिस्क्लोज कर सकते हैं कितना फंडिंग उठाए थे? डिस्क्लोज ये वाला नहीं कर सकते, क्योंकि हमारा इफ यू सर्च इवन स्टेनलेस फंडिंग तो आपको ब्लॉग्स मिल जाएंगे, बट अमाउंट अनडिस्क्लोज्ड है. आई विल से व्हाई, क्योंकि यहाँ पे व्हाट हैपेंड इंटरेस्टिंगली, लाइक मैंने जब बोला कि हाँ फंडिंग मिला है, तो मेनी ऑफ माय फ्रेंड्स
they're still thinking I'm raising around 10 lakhs or something, but that's also a huge amount. So when I bola ek million, they are still in INR denomination, so mujhe laga ki chalo fir nahi bolte, kyunki ek to in web 3 particularly you raise a lot, kyunki aap India mein agar funding ki baat karoge to generally aap 1 crore 2 crore 80 lakhs, this is the range you raise in pre seed, right? But web 3 mein that's a very negligible amount wahan pe, क्योंकि ग्लोबल हो जाता है, पहली कंपनी गोज ग्लोबल, वहां पे जनरली 500k 1 मिलियन डॉलर्स पे ही बात होता है. तो हमने क्योंकि फर्स्ट चेक बहुत एक्सेलरेटर टाइप था, मतलब इन इंडियन कॉन्टेक्स्ट इज अ गुड अमाउंट, बट इन अ ग्लोबल कॉन्टेक्स्ट इज नॉट ग्रेट अमाउंट. तो व्हेन यू कंपेयर टू कंपटीटर्स दैट माइट बी एन इशू, तो दैट्स द रीजन वी कीप इट अनडिस्क्लोज्ड. हमें राउंड रेस करना है, इट्स नॉट सीड, इट्स काइंड ऑफ एक्सटेंशन राउंड, तो वो डिस्क्लोज होगा एंड देन यू कैन रीड. But this cannot be disclosed. बढ़िया, कोई problem नहीं है. एक range भी अगर बता देते तो. Range 80 लाख से ज़्यादा है. Indian money. हाँ. बहुत सही. I think this is not very hidden. Like if you use some brains, you can find out. क्योंकि हमने Antler से उठाया, that's openly found. तो अब Antler कितना डालता है in PC, you can get range. So I'll leave it to the users, if they are curious enough, they can put some efforts. So process क्या था ये funding का process, थोड़ा सा अगर आप बता पाए तो. कब आपको लगा कि funding के लिए जाना चाहिए, कैसे क्या process हुआ, ये चीज थोड़ा सा. तो फंडिंग का प्रोसेस आई थिंक वी शुड स्टार्ट विद द मेंटालिटी, क्योंकि वीसी फंडिंग और बूटस्ट्रैप में बहुत डिफरेंस है. लाइक ऐसा बताइए कि कब आपने अनसनरियल जो भी शुरुआत किया और कितना वर्क लगा डेवलपमेंट में, और फिर लगा कि अब मुझे फंडिंग उठाना चाहिए, और क्यों, और फिर क्या प्रोसेस रहा ये जीरो से पूरा. या सो द सीक्वेंस इज बेसिकली अनसनाल वाज स्टार्टेड इन जनवरी 2022 बाय माय अदर को-फाउंडर, देन इट वाज अ वेब टू सिक्योरिटी फर्म. ठीक है, मतलब ऐसे फर्म, मतलब ऐसा कुछ नहीं था. बेसिकली ही वाज एक्सप्लोरिंग अ लॉट ऑफ स्टफ इनटू वेब टू सिक्योरिटी, उसने टूल्स वगैरह बना रहा था, बट इट वाजंट वेरी सीरियस, क्योंकि ही डिडंट हैव एनी को-फाउंडर. तो एंटायर जो आप अकेले फाउंडर इज वेरी डिफिकल्ट, दैट्स अ डिफरेंट पॉइंट ऑफ डिस्कशन, बट थिंग्स वेरंट मूविंग दैट फास्ट. वो भी कॉलेज में था, सो कुछ प्रोग्रेस हो रहा था. देन वी हैव दिस IIT में जो पिचिंग सेशंस होता है, तो ही यूज्ड टू पिच इन दोस सेशंस, सो दैट्स हाउ इट वाज प्रोग्रेसिंग. फिर उसमें उसको किसने कहा था कि ट्राई आउट दिस फील्ड ऑफ वेब 3, बिकॉज़ यहां पे सिक्योरिटी बहुत फ्लॉज है. तो व्हेन आई मेट हिम फॉर द फर्स्ट टाइम, वी हैड अ कॉल फॉर अराउंड 3 टू 4 आवर्स, एंड ही जस्ट टेक्स्टेड इन लिंक्डइन कि हां, आई एम बिल्डिंग समथिंग वेब 3 सिक्योरिटी. ही जस्ट हैड मेड अप हिज माइंड कि हां, मुझे वेब 3 सिक्योरिटी में कुछ बनाना है. वेरी रॉ, कुछ भी, लाइक नथिंग वाज इन शेप. Or I was then actually trying to build a startup of my own around a decentralized version of Dream 11. Right? So Dream 11 में आप क्या होता है कि most of the top few players को ही पैसा मिलता है, और फिर बहुत internal politics होता है. But if you put it on blockchain, make it trustless, तो जो भी payment हो रहा है, you can ascertain कि ठीक है भाई, 1 crore अगर मिल रहा होगा तो सच में किसी को मिल रहा है. So there is no internal politics, सब कुछ on the blockchain, a trustless environment है, you can verify that. तो मेरा ये concept था, फिर बहुत गेमिफाई कर सकते हैं इंटरनली ड्रीम इलेवन को. दो आई डू नॉट लव क्रिकेट एट ऑल, मैं देखता भी नहीं हूँ, बट मेरा एक फेलो थी इन पॉलीगन फेलोशिप, तो शी वॉज वेरी एक्साइटेड अबाउट क्रिकेट. तो वी हैड टू बिल्ड अ प्रोजेक्ट, फ्लैगशिप प्रोजेक्ट ऑफ द एंटायर फेलोशिप विद पॉलीगन. तो हमने आइडिया सही लगा, क्योंकि मुझे अपॉर्चुनिटी दिखा कि हाँ, क्रिकेट एक है, मास मार्केट है, तो वी कैन बिल्ड समथिंग अराउंड दैट. बट देन उसका फिर कॉलेज का इशूज था, प्लेसमेंट था, तो शी लेफ्ट. और मुझे पर्टिकुलरली क्रिकेट में पैशन नहीं है, तो बिल्ड करना बहुत मुश्किल है. मतलब मैं क्यों बिल्ड कर रहा हूँ मुझे नहीं पता, बस पैसा आ सकता है इसलिए बिल्ड. और फिर रेगुलेशन का बहुत प्रॉब्लम है, आप NFT ऑफ विराट कोहली नहीं बना सकते, या फिर उसने पहले ही किसी को बेच रखा है राइट्स, ठीक है, और भी प्लेयर्स थे उस टाइम पे, डेडी वगैरह. तो बहुत कनेक्शन चाहिए, और कुछ नहीं चाहिए. टेक्निकली इज वेरी इजी टू बिल्ड, बट कनेक्शन तो आप उस सेक्टर में नहीं घुस सकते. तो फिर हमने आई वॉज ऑल्सो एक्सप्लोरिंग कि क्या करना है, क्योंकि इसका फ्यूचर उतना ब्राइट नहीं दिख रहा है. तो मैंने कुछ इंटर्न्स वगैरह, मतलब कॉलेज के कुछ बैचमेट्स थे, तो उनको डेवलपमेंट अच्छा आता है वगैरह, तो टीम बनाया था 5-6 लोगों का, बस देख रहे थे कि क्या बनाना चाहिए, ये वो फीडबैक ले रहे थे. तो देन ही हैड अप्रोच मी, नॉट एज अ को-फाउंडर, बट उस टाइम पे जस्ट टू हैव सम गाइडेंस इन टू द वेब 3 स्पेस, बिकॉज मैंने फेलोशिप कम्प्लीट किया था.
तो देन वी गॉट ऑन कॉल विद डिस्कस्ड अबाउट अ लॉन्ग टाइम. फिर मुझे जितना समझ में आता है क्योंकि सम प्रॉब्लम्स आई सॉ इन स्पेस कि सी आई वोंट गेट टू टेक्निकल, फिर लोगों को बोरिंग भी लग सकता है, बट ओवरऑल मैं जस्ट ये बोल हाँ यू फाइंड सम इशूज इन योर कोड बेस एंड फॉर दैट यू नीड टू डू एन ऑडिट. ऑडिट जैसे फाइनेंशियल ऑडिट होता है वैसे ही टेक्निकल ऑडिट इन कोड बेस होता है इन वेब थ्री में. तो वो चीज़ के लिए the senior people in our jo fellowship tha 30-year-olds bhi the jinka startups hai, so they were telling ki audit bahut costly hai. Mujhe do teen aise pointers mile the. I was never into security, so I didn't deduce a lot out of that, but whatever upon points I had I shared with him. Fir humne discuss kiya tha at length for the next few months, but to and fro ho raha tha, matlab aise nahi I was totally passionate ki hum isme ghus jana hai, but finally I came to the conclusion ki I had to choose between the two, right? And finally, I chose three security and entire concept of building Ansnal. Primarily because जब मैं जितना अंदर गया, like you understand the space about Web3 and all, I understood कि आप Web3 का कुछ भी use नहीं करते होंगे. Even in the audience, I don't think anybody will be using any sort of Web3, you know, infrastructure. Main reason क्योंकि वो mainstream नहीं हुआ. It's still between the developers, the core DJs जो कहते हैं like who understand DeFi. तो it's still a very secluded part from the mainstream media finance. And उसका major reason है कि hacks बहुत होते हैं, right? तो million dollars of hacks हो चुके हैं. Total stats बताओ तो $7 billion of hacks has happened in the last 5 years. तो that was a pressing issue. मुझे particularly consumer face कुछ बनाना था. That's why I was building into cricket, क्योंकि मुझे लगा कि adoption बढ़ाना है. So we need to build something which people can relate to. Cricket is something which most people relate to. Right. So that was my, but I thought this may be the better option kyunki aap adoption banane ke liye either you can build app which most will use or you secure all the apps which will be again used by people. So I decided to pursue security for adoption and the solution to lack of adoption as lack of security. Fir humne start kiya tha, so that was in लास्ट ईयर दिसंबर, लास्ट ईयर मतलब 2022 का दिसंबर. और फिर फंडिंग, हां फंडिंग फिर कब उठाया था? हां फंडिंग बाद में हुआ था, बट लेटर वी गॉट फ्यू ग्रांट्स. वी गॉट इनटू एंटल इंडिया फेलोशिप. एंटल इंडिया फेलोशिप इज अ ग्रेट वे इफ एनी ऑफ द स्टूडेंट्स लिसनिंग हियर दे वांट टू परस्यू अ करियर इनटू यू नो वीसी फंडिंग, ऐसे कुछ बनाना चाहते हैं व्हिच विल बी वीसी फंडेड, तो वहां पे एंटलर हेल्प्स अ लॉट. एंटलर इज अ ग्लोबल फर्म एंड they have a division in India where they invest in Indian projects, and they have a particular initiative of fellowship which is just only for student founders. So wahan pe you get a around 10 lakhs hame mila tha just to build out the MVP and all, so that ki ha matlab pura seriously dekh paaye. So at that time we as founders didn't take any money, but jo humne team hire kiya tha fir marketing, to marketing pe zyada nahi gaya tha, but entire setting the staff up, theek hai, fir जो भी कम्युनिटी बिल्डिंग वगैरह किया था इन वेब थ्री, तो उसमें वी यूज दैट फंड्स. और फिर हमने एमवीपी बनाया, एक मिनिमम वायबल प्रोडक्ट जो यूज कर पाए. सो वी सर्व्ड अराउंड 20 ग्लोबल क्लाइंट्स इन दैट पीरियड, और हमने अच्छा खासा रेवेन्यू भी मैनेज कर लिया था. तो एट दैट पॉइंट देयर वाज द प्रॉब्लम दैट वी फेस्ड इज कि entire concept of Ansnal, the first product tha, Detect Box, that was running fine. Again, not getting into technical details, but overall, it was doing good money. Like, aap college mein baith ke, if you think ki, kyunki hum kitna time de rahe the, 4-5 ghante de rahe honge, aur it was doing good, but it wasn't great enough to be invested. To fir hume mentality samajh aaya ki VC, jo bhi VC invest karta hai, right? So he doesn't look for a 4x, 5x return if it's a good VC. जैसे एंटलर एक ग्लोबल वीसी है, ही इज नॉट इंटरेस्टेड. अगर आप दिखा दो कि आप आज मेरा रेवेन्यू एक्स है, मैं दो साल आपका फंडिंग लूंगा, दो साल बाद विल रीच अ 4x, तो आप 4x पे वैल्यू हो जाओगे. बट ऐसा नहीं है, क्योंकि दे आर लुकिंग फॉर बिग विनर्स, क्योंकि उनको पता है कि 100 कंपनीज में अगर वो इन्वेस्ट करेंगे उसमें से 95 साफ हो जाएंगे. ओके, टोटल उसमें कुछ रिटर्न नहीं आने वाला. तो आप जो 5-10 कंपनीज बचते हैं, वहाँ पे एक बिग विनर चाहिए कि वो एकदम फार के रिटर्न दे. एक यूनिकॉर्न बेस्ट केस है, बट नहीं है तो एटलीस्ट 100 मिलियन, कुछ मतलब डिसेंट 100x 1000. एंड दैट्स व्हाई दे आर इन्वेस्टिंग इन प्री सीड, क्योंकि आप जितना जल्दी आते हो देन यू हैव द मोर चांसेस ऑफ गेटिंग अ बिग विनर, राइट? तो दैट्स व्हेन वी अंडरस्टूड कि
दिस बिजनेस मॉडल दो इज अ गुड बूटस्ट्रैप मॉडल टू वर्क ऑन, बट वीसी फंड कभी नहीं करेगा क्योंकि अब मार्केट प्लेस मॉडल पे इस इंडस्ट्री में खेलना बहुत मुश्किल है क्योंकि प्लेयर्स बहुत कम है. मतलब मार्केट प्लेस मॉडल आप मान लो अमेजन क्यों चलता है, क्योंकि इसमें इतने सारे सर्विसेज सब लिस्ट कर रहे हैं उसमें, यूजर्स इतने हैं, काइंड ऑफ वो ट्राफिक आता है, फिर आप मार्जिन लेके जाते हो. बट यहाँ पे वेब थ्री सिक्योरिटी में ऑडिटर्स कितने हैं, राइट, टोटल ग्लोबली शायद 1000 ऑडिटर्स होंगे, तो उसमें फिर मार्केट प्लेस आ जाएंगे तो कट थ्रोट कॉम्पिटिशन होगा और फिर पूरा कनेक्शन का गेम बन जाएगा कि कौन प्रोजेक्ट ला पा रहा है, क्योंकि ऑडिटर तो सब में आ जाएंगे, 100-200 ऑडिटर आ गया वगैरह, बट क्या हुआ, उससे फायदा नहीं हुआ, प्रोजेक्ट लाना पड़ेगा. तो दिस वाज द मेन मेंटल शिफ्ट. फिर हमें समझ में आया कि वी नीड टू डू अ पिवट. सब सही चल रहा है स्टिल, क्योंकि हमें पर्टिकुलरली वो फास्ट अगेन डेटिंग बैक टू मेडिकल, जल्दी चाहिए, तो जल्दी इसमें नहीं हो रहा है, तो हमें जो भी करना है. और इसलिए हम मतलब वी आर प्रिपेयर टू ड्रॉप. दो रीजंस है. मेजर रीजन ये था कि वो कुछ अलग करने का था कि ठीक है, अगर 1000 बच्चे हैं उसमें से आई कैनॉट बी द बेस्ट कोडर, आई कैनॉट बी गेटिंग द हाईएस्ट पैकेज, बिकॉज उसमें फिर कोडिंग भी कम हो जाता है. बट एटलीस्ट मुझे ऐसे करना है कि बैच में ऐसे अलग कुछ कर जाऊं तो बाकी जो भी प्लेसमेंट जितना भी ले इट वोंट मैटर. तो वो एक बैकग्राउंड में था. और दूसरा एक ब्रांडिंग का भी डेफिनेटली था कि हमें लगा कि स्टार्टअप कर रहे होंगे, अगर ड्रॉप कर सकते हैं तो उसको अगर 6 महीने पोस्टपोन करके भी कंटिन्यू कर ले तो व्हाई डू दैट, क्योंकि इसमें फिर लॉन्ग टर्म पे यू कैन बिल्ड अ गुड ब्रांड अराउंड दैट. मतलब शोज अ लॉट ऑफ स्टफ, इट्स नॉट जस्ट अबाउट पब्लिसिटी, बट इवन इन्वेस्टर के पास इट्स अ पॉइंट कि आप आपको अपने प्रोडक्ट पे कॉन्फिडेंस है कि आप अपना सारा करियर छोड़कर आप इस प्रोडक्ट पे टाइम दे रहे हैं, तो वो चीज दिखता है, राइट? क्योंकि यहाँ पे आपके पास एक्सपीरियंस बहुत नहीं है ना, कि आप ऐसा नहीं कि लाइक इंडस्ट्री प्लेयर्स, वी हैव द कंपटीटर्स, सो देयर फाउंडर्स आर लाइक 40 इयर्स ओल्ड, ठीक है, पीएचडीज है. अच्छा, एक सवाल मेरे माइंड में आ रहा है कि आप अगर बता पाए कि वीसीज अगर किसी भी प्री सीड राउंड के लिए अगर पैसा दे रही है किसी भी स्टार्टअप्स को, तो क्या कोई 3 चीज या कोई 5 चीज जो आप ऑब्जर्व किए हो कि हाँ अगर ये सारी चीजें वो लोग चेक करते हैं कि अगर ये सब चीज ओके है तो शायद चांसेस है ज्यादा आपको फंडिंग मिलेगा? तो फंडिंग में आई विल से कि मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है इस फर्स्ट प्री सीड लेवल पे इज द फाउंडर्स, ठीक है, क्योंकि दे मोस्ट ऑफ द टाइम आप जो भी बना रहे होंगे जितना भी फारू आइडिया आप लेके आओ, यू वोंट बी लाइक यू हैव टू पिवट, लाइक फॉर दैट इज वेरी नॉर्मल, क्योंकि इतना अर्ली स्टेज आ रहा है ना, तो वो लोग ये सोचते हैं कि फाउंडर अगर अच्छा होगा उसमें हम पैसा डाल देंगे, वो इतना कुछ कर लेंगे. अच्छा. इस पे नहीं करेंगे, दे विल इवैल्यूएट योर आइडिया, दे विल इवैल्यूएट एवरीथिंग, बट बैक ऑफ द माइंड दे नो दैट मार्केट इज वेरी हार्श एंड क्रूएल एंड यू नीड टू नो गो विद द विंड, राइट? सो उनको ऐसे चाहिए फाउंडर कन्विक्ट is the most important thing. दूसरा वो storytelling काम आता है, क्योंकि pre-seed most of the time आपके पास product नहीं होता, product भी होता है तो बहुत बहुत basic version होता है, उसमें कुछ no-brainer तो कुछ भी नहीं है, और फिर आपका team भी छोटा होता है. हम तो 2 ही लोग थे उस time पे. जब हमने chain race बनाना start किया उसके पहले interns थे, तो full time कोई नहीं है, ना तो आप college में कोई बहुत फारू किसी को ले आ सकते हो as a full time employee. तो पॉइंट है कि टीम नहीं है आपके पास, आपके पास प्रोडक्ट नहीं है, तो यू जस्ट हैव टू कन्विंस कि यू आर द गाई दे शुड इन्वेस्ट इन एंड यू कैन मेक योर मनी, मेक देयर मनी 100x और 1000x. तो वही मैंने बोला कि दे आर बेटिंग ऑन बिग विनर्स, तो उनको लगना चाहिए कि ये मतलब थोड़ा सन की हो तो भी चलेगा, आउट ऑफ द बॉक्स कुछ भी बोल रहा है तो चलेगा, बट कॉन्फिडेंस है, क्योंकि वो हमने फिर बाद में वेरीफाई किया था आफ्टर वी गॉट फंडिंग कि पैसे डाले थे. वी आर ऑल्सो वेरी ईगर. तो और आपको पुश करता रहना पड़ेगा, वो थर्ड पॉइंट है. फर्स्ट आपका टीम अच्छा, मतलब फाउंडर प्रोफाइल अच्छा होना चाहिए, जिसमें आईआईटी डेफिनेटली एक हेल्प करता है, विच शोज यू हैव डिसिप्लिन, इट शोज यू आर इंटेलिजेंट देन मोस्ट ऑफ द पीपल. फिर आपका एक फाउंडर मार्केट फील होता है कि आप वेब थ्री में क्यों करना चाह रहे हो, इतने सारे लोग हैं, विल यू सक्सीड. और तीसरा ये होता है कि यू शो देम कि आपको अभी इन्वेस्ट करना है, क्योंकि अर्जेंसी नहीं है किसी को. मान लो अगर आप ओपन कर दो कि ठीक है वी आर डूइंग दिस यू कैन इन्वेस्ट इन ऑल, तो वो लोग कहेंगे थोड़ा और पॉइंटर्स लाओ. ये हर बार होता है, हमारे साथ अभी भी हो रहा है कि दे डू नॉट हैव द अर्जेंसी इन्वेस्ट. जो पैसा देता है उसको क्या जल्दी है देने का, आप तो पैसा ले रहे हो, आपको जल्दी है कि आप इसे 1-2 करोड़ उठा लोगे. दे आर लाइक मुझे और पॉइंटर्स दो, आप टीम बनाओ, हो सकता है प्रोडक्ट अच्छे से बनाओ आप. और वो अर्जेंसी क्रिएट करना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे जो इन्वेस्टर्स है दे डू नॉट हैव एनी
innate urgency ki aapko jaldi paisa dete, they will always look for more pointers, and that happens in every stage of pre-seed or seed. So yeah, that was the main thing. Founder market fit, or then why now? That has to be stressed upon your pitch deck. और आप ऐसे मत सोचो कि आप आज जाते हो तो आप आज funding उठा लो. It takes a time. It's a process जिसमें आप initially for the first round of funding, if you have been a first time founder, तो आपको 3 to 6 months का time लग सकता है, जहाँ पे you have to build up the entire conviction कि you are the guy you should be investing in. क्योंकि उनके पास like they get thousands of literally applications, right? हाँ, इतने pitch deck आते हैं. तो अच्छा, ये भी इम्पोर्टेंट है कि आप रीच देम थ्रू द राइट सोर्स, क्योंकि आप वैसे वेबसाइट में अप्लाई कर दोगे तो मोस्ट ऑफ द टाइम दे वोंट बी रीडिंग इट, क्योंकि इतना अप्लाई करते हैं ना, तो इट गोज इनटू द, तो मेथड भी इम्पोर्टेंट है, बट मोस्ट इम्पोर्टेंट ये है कि आपको वो कन्विक्शन दिखाना पड़ेगा दैट यू शुड बी इन्वेस्टेड. अच्छा, तो शार्क टैंक में जैसा दिखाता है इन्वेस्टमेंट किया जाता है वो, और VCs के सामने जो भी आप लोग अगर पिच किए होंगे, उसमें क्या फर्क है? क्या वैसे ही टाइप का होता है कि 4-5 लोग बैठ जाते हैं और एक के बाद एक क्वेश्चंस होते हैं, या क्या डिफरेंस क्या है दोनों में? तो मैंने तो शार्क टैंक पे नहीं गया, तो आई कैन नॉट से, एंड आई एम नॉट इन ऑब्जर्वर ऑफ शार्क टैंक, माय कोफाउंडर वॉचेस दैट, बट ओवरऑल मुझे जितना देखा हूं व्हाट आई अंडरस्टैंड, बेसिक बहुत सारे डिफरेंसेस है. वहां पे एंजल इन्वेस्टर्स है, यहां पे VCs है. इंजन इन्वेस्टर पैसा कितना लगाते होंगे, यू शुड नो, लाइक आप बताओ कि एवरेज कितना लगाते होंगे एक इंजन इन्वेस्टर? 25-30 lakh, 50 lakh, लगभग. हाँ, अराउंड वैसा ही हो सकता है, बट दे आर लाइक बिग इन्वेस्टर्स. तो जनरली आप एंजल इन्वेस्टिंग कर आउट लोगे तो वो 8 lakh, 8 to 10 lakh लगाएंगे इन इंडिया. तो ये लोग दे हैव लॉट ऑफ फंड्स, और फिर नेशनल टीवी पे हो रहा है तो एवरीथिंग बॉयल्स डाउन और दे इन्वेस्ट अ बिट मोर. बट टेक्निकली द वे इट इज डिफरेंट इज, एक पिच में कभी नहीं होता. फर्स्ट ऑफ ऑल ऐसे आप जाके पिच कर रहे हो, वो लोग पैसा फेंक रहे, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा. यहाँ पे भी नहीं होता. शार्क टैंक में जितना कि मोस्ट ऑफ देम हैवंट इवन रिसीव्ड द फंड्स येट, सो ड्यू डिलिजेंस डेफिनेटली होगा, राइट? तो यहाँ पे वीसी में क्या होता है कि आप फर्स्ट एक पिच करते हो एनालिस्ट को, जूनियर एनालिस्ट है, वो आपसे समझता है पूरा, क्योंकि उसको भी दे डू नॉट हैव इवन द 100% नॉलेज ऑफ व्हाट यू आर बिल्डिंग. फिर दे पुट अ टू द लीड एनालिस्ट, फिर लीड एनालिस्ट जो आता है ही हैज मोर एक्सपीरियंस, ही लुक इनटू द केस, हैव अ कॉल विद यू. और वो ऐसा नहीं कि लगातार दिन में हो रहा है, इट विल टेक लेट्स से अ वीक, इट कैन टेक कपल ऑफ वीक्स. सो डिपेंड्स ऑन डिपेंड्स ऑन देयर द केसेस दे आर डीलिंग विद. तो स्टिल अराउंड 1 week, 1 to 2 weeks you can take. So lead analyst आया, he will understand. तो अगर वो बहुत अच्छा समझ गया, things are very clear, फिर जल्दी हो सकता है. But नहीं तो फिर he will again go back to this team, again do bunch of research की space क्या है, जितना आप data बोल रहे हो वो है कि नहीं, ठीक है. Finally again depending on VCs this might go up low as well, but generally lead analyst अगर बहुत ज़्यादा convinced हो गया, then he'll put this to the investment team. यहाँ पे investment team में partner होता है. जो बेसिकली जो पार्टनर इज मैनेजिंग द एंटायर फंड, यू विल हैव अ कॉल विथ हिम. तो अगर आप ग्लोबल वीसीज अप्रोच करते हो, जैसे एंटलर ग्लोबल वीसी था, तो उस केस में यू विल हैव एन आईसी जहाँ पे आप पार्टनर इज कन्विंस, नाउ विल पिच टू द एंटायर पार्टनर, लाइक टुगेदर पार्टनर होगा, लीड एनालिस्ट तो जो भी थे अभी तक वो भी रहेंगे, और बाकी जो भी कमेटी में लोग होंगे दे विल ऑल रिमेन. देन यू अंडरस्टैंड, ओके ठीक है, आईसी वन उसको बोलते हैं, इन्वेस्टमेंट कमेटी वन. तो इन्वेस्टमेंट कमेटी ने अप्रूव कर दिया, क्योंकि बिकॉज इट्स अ ग्लोबल फंड, तो आईसी टू होगा जहाँ पे बाहर के फंड्स के भी लोग रहेंगे, जैसे यहाँ का एंटलर इंडिया, तो एंटलर सिंगापुर, एंटलर यूएसए है, तो वहाँ से 2-3 पार्टनर्स रहेंगे रैंडमली, और इंडस्ट्री एक्सपर्ट रहेगा, जैसे हमने वेब थ्री में बिल्ड किया था, तो आई डोंट रिमेम्बर हिज नेम, इज वेरी फेमस, तो वो आए थे हमारे आईसी टू में, वो फाइनली वेरीफाइड. This is what generally happens. But हमारे केस में ये 5 मीटिंग हुआ था, वो शायद 8 or 9 तक पहुंच गया था, बिकॉज वी वर कॉलेज फाउंडर्स, ठीक है. तो जो बीच में मैंने बोला कि इवन वी वर पार्ट ऑफ द फेलोशिप, तो हमारा मीट हो गया था. तो हमारे केस में क्या हुआ था कि वी हैड आफ्टर वी कन्विंस द पार्टनर, ही कॉल्ड वन ऑफ हिज फ्रेंड्स फ्रॉम अ यूनिकॉर्न वेब थ्री कंपनी, उसका फाउंडर आया था एक राउंड पे एक वेरी प्रोमिनेंट वेब थ्री डेवलपर आया था. अच्छा, वो मतलब अगर आप किसी भी मार्केट से अगर आ रहे हैं तो वो अपने कनेक्शन से उस मार्केट के एक्सपर्टीज को लेकर आते हैं समझने के लिए. ओके, क्योंकि आपको ये समझना पड़ेगा कि हमने जितना भी आप स्टार्टअप देखते हो, अगेन नॉट टू ब्रैग अबाउट दैट, बट टेक्निकली दिस कैन बी
we believe this can be the most difficult problem statement that anyone from college could have chosen. क्योंकि आप मान लो Zepto है, ठीक है, Zepto around हमारे age पे start किया था, but उसको distribution एक sort करना था, that isn't easy, definitely difficult, very few people have done it, but it's not technically difficult, ठीक है, वैसे आप बना लेंगे, if you hire a good team, they can do this. बट हमारे केस में द पॉइंट इज नॉट अबाउट डिस्ट्रीब्यूशन, इट्स अबाउट फर्स्ट तो आपका डे वन पे कंपनी ग्लोबल चला जाता है, तो यू कैन नॉट थिंक ठीक है मैं पायलट लॉन्च करूंगा, ठीक है छोटा सा इंडिया में, ठीक है यहाँ पे वेस्ट बंगाल में करूंगा या बैंगलोर में करूंगा. जैसे रैपिडो मान लो स्टार्ट आउट किया था, डेफिनेटली डिफिकल्ट बिजनेस, बट बैंगलोर में स्टार्ट किया, इंडिया में फैला, बट यहाँ पे इंडिया में यू डू नॉट हैव एनी थिंग, तो आपका पहला कस्टमर बाहर का. अब बाहर का होता है तो उसमें बहुत कुछ आ जाता है माइंड में, एक तो आपका एंटरप्राइज सेल्स, enterprise sales बहुत different होता है, rather than वो आप जो momos based, तो it's totally different, right? तो वहाँ पे ball game different होता है, वहाँ पे the way you approach is different. यहाँ पे एक तो web 3 है, तो यहाँ पे governance forum होता है, ठीक है, again technical में ज़्यादा नहीं जाऊँगा, but यहाँ पे मान लो voting के through होता है, kind of B2B business ये पूरा हो जाता है ना, business हो रहा है, ठीक है. product technically बहुत difficult है, क्योंकि यहाँ पे आपका web 2 के जो नॉलेज है दैट यू डेफिनेटली रिक्वायर, क्लाउड का नॉलेज डेफिनेटली यू विल रिक्वायर, क्योंकि यहाँ पे एआई भी आ रहा है, तो वहाँ पे कंप्यूटेशन का बहुत सीन हो जाता है, राइट. एआई इन इटसेल्फ, एआई वैसे नहीं कि एलएलएम मॉडल्स बना रहे हो, वी वर्क समथिंग कॉल्ड मोंटे कार्लो सिमुलेशन, वो बहुत बाद में आता है, लाइक नो वन फ्रॉम कॉलेज विल डू मोंटे कार्लो सिमुलेशंस, इट विल कम इन हायर स्टडीज एंड ऑल. तो टेक्निकली तो बहुत सारे चीज़ों का कॉम्बिनेशन है, इसलिए आप इनिशियली हमें 10 लोग अभी जैसे टीम में है, एवरीवन फ्रॉम हैज एक्सपर्टाइज इन एनी ऑफ द फील्ड्स, वन ऑफ द फील्ड्स, तो वो लोग टीम में, फिर वेब थ्री का नॉलेज अलग चाहिए, तो काइंड ऑफ टेक्निकली दिस कुड हैव बीन द मोस्ट डिफिकल्ट थिंग. इतना डिफिकल्ट है हमें बाद में समझ में आया, जब हम इन्वेस्टमेंट रेज कर रहे थे तब इतना आइडिया नहीं था, तो बट इन्वेस्टर्स नो दैट, राइट. तो इन्वेस्टर्स ज़्यादा ग्रिल कर रहे थे कि इतना डिफिकल्ट प्रॉब्लम स्टेटमेंट में पैसा डालना चाहिए कि नहीं ऑन दिस स्टूडेंट फाउंडर्स. तो एक छोटा सा किस्सा सुनाऊंगा, तो व्हाट हैपेंड वाज व्हेन वी वर हैविंग द वेरी इनिशियल कॉल्स विद द पार्टनर, तो वी वेंट टू देयर ऑफिस और हम ऐसे बोर्ड पे समझा रहे थे कि दिस इज व्हाट वी आर डूइंग. उनका एक हॉल रहता है, हम दोनों गए थे उस दिन, आई थिंक अराउंड अगस्त, जुलाई अगस्त होगा, वी आर इन बैंगलोर एट दैट टाइम. तो उसने समझा, फिर उसने बोला देखो इट वॉज स्टिल नॉट इन अ वेरी इन्वेस्टेबल फेज, हमने दो महीने में बहुत प्रोग्रेस किया था, बट एक बेयर बोन्स, देखो प्रॉब्लम कह रहे हो, द प्रॉब्लम एग्जिस्ट, आई 100% एग्री विथ यू, बट देर आर सम बिजनेसेस दैट शुड बी यू नो स्टार्टेड एट 20s राइट आउट ऑफ कॉलेज, सम एट 25 आफ्टर यू हैव डन सम जॉब, और कुछ 40 साल में स्टार्ट करना चाहिए, जिसमें यू हैव अ लॉट ऑफ कनेक्शंस, यू हैव अ लॉट ऑफ इंडस्ट्री एक्सपीरियंस, और फिर आप स्टार्ट करते हो, दिस इज अ बिजनेस दैट शुड बी स्टार्टेड बाय अ 40 ईयर ओल्ड गाय. तो उस मुंह पे ही बोल दिया था ये, जब हम ये मीट किए थे. तो द पॉइंट इज डेफिनेटली अभी हम सोचते हैं, तो अब तो वी आर इन द काइंड ऑफ वर्ल्ड, तो हमें हम छोड़ नहीं सकते बीच में से, बट व्हेन वी स्टार्टेड ऑफ वी डेफिनेटली थॉट कि डिफिकल्ट हो रहा है, अब डिफिकल्ट चीज करोगे उस पर पैसा मिलेगा, आसान प्रॉब्लम सॉल्व करोगे कम पैसा मिलेगा. So now we are in it, but definitely I think this will be technically very difficult. Sirf technically nahi, aapka distribution channel will be global hona padega. So sales mein bhi aapko bahut expertise chahiye. Investment mein bhi there are a lot of things. Some things I cannot disclose and all, but legal jurisdiction ka bahut panga ho jata hai, kyunki Web3 is not something which Indian government supports. Indian government supports. So definitely that's also part. But everything is kind of you'll think fucked up in this entire situation, but that's the actual state of even Web3, that everything looks very difficult, but yeah, we'll all make it. Absolutely, बहुत fantastic story है आपका, काफी मजेदार है, और ये कैसे आपने IIT से ड्रॉप आउट करके फिर ये चेन रिस्क बनाया, उसके बाद फंडिंग्स में इतनी प्रॉब्लम्स हुई, आपको कहा जा रहा था कि काइंड ऑफ वो मुंह पर नहीं बोल रहे थे, बट वही था कि अभी बच्चे हो तुमसे ना हो पाएगा या डाउट हो रहा था, बट फिर भी अभी तक बहुत सही, काफ़ी सही. तो अपना ये छोटा सा जर्नी, ऑफ कोर्स आने वाले समय में हम लोग उम्मीद करते हैं कि चेन रिस्क एक यूनिकॉर्न बने, बट अभी जो भी आपका एक्सपीरियंस रहा है, इसको अगर आप तीन एडवाइस में अगर आप तोड़ना चाहेंगे एक किसी भी स्टूडेंट के लिए जो भी ये पॉडकास्ट देख रहे हैं, और उनको ये ख्वाहिश है या ये माइंड में बंधा हुआ है कि उनको भी अपना कुछ बड़ा करना है, कुछ इंडिया का नेक्स्ट बिग थिंग बनाना है, तो
क्या वो एडवाइस होगा? सो एडवाइस की बात करेंगे तो फर्स्ट ऑफ ऑल द फर्स्ट पॉइंट आई थिंक व्हिच वाज गेम चेंजर फॉर मी कि उस दौरान में जब मैंने स्टार्टअप स्टार्ट करूंगा सोचा था तो मेंटेलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको मतलब ये ऑनलाइन बहुत रील्स खोलोगे तो मेंटेलिटी के बारे में बात हो रही है, बट उस पर मैं नहीं जाऊंगा। बट प्रैक्टिकली अगर बात करूँ, सर्टन थिंग्स आर डेफिनेटली ट्रू, क्योंकि मुझे लगता है कि IITians आर द बेस्ट ब्रेन्स एटलीस्ट एट क्लास 12, उसने प्रूव कर रखा है। डेफिनेटली आप IIT से बाहर हो तो डेफिनेटली यू कैन डू समथिंग, बट जनरली उनका मॉरल थोड़ा डाउन होता है कि दे आर बेटर देन। तो फॉर देम हु आर ऑलरेडी बेटर, दे शुड एटलीस्ट डेडिकेट देयर टाइम एंड एनर्जी टू डू समथिंग ग्रेट। दैट्स व्हाट आई बिलीव्ड इन कॉलेज, क्योंकि अगर मैं मतलब इफ आई एम द टॉप 1000 या 2000 ब्रेन्स आउट ऑफ दिस एग्जाम, दैट शुडंट बी द केस, बट वही है, मतलब आप वही चीज क्वांटिफाई कर पाओगे ना, तो क्वांटिफाइबल होगा। अब जो एग्जाम दे रखा है, या वो एक पर्सनल कॉन्फिडेंस देने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जैसे अक्सर क्या होता है कि टायर टू टायर थ्री जो स्टूडेंट्स होता है जिस कॉलेज का, वो लोग को एक मोटिवेशनल वीडियोस देखना पड़ता है मोटिवेट होने के लिए, वो खुद को समझाना पड़ता है। बट वहीं पे अगर IITians की बात करें तो उन्हें पता है कि हाँ वो कैपेबल है, कुछ कर पाएंगे। बट फिर भी मुझे ऐसा लगता है कि जिसे करना होता है वो कहीं से भी कर लेगा। तो अगर IITian के बाहर कुछ नहीं हो सकता सर, क्योंकि आपका दो साल मे बी इट वॉज इन डायरेक्टेड इन द डायरेक्शन वेयर यू कुड हैव गॉट द मोस्ट सक्सेस, यू माइट हैव वेस्टेड टाइम इन लॉट ऑफ थिंग्स। फाइनली देखो, आई डोंट थिंक आई एम वेरी इंटेलिजेंट, द पॉइंट इज कि मैंने वो टाइम दिया है और कि कोई नहीं दिया। अब दे दोगे तो आ जाएगा, बट एनी वेज बोथ IITian नहीं IITian तो डजेंट मैटर, बट एटलीस्ट इन कॉलेज और इन लाइफ पर्टिकुलरली आई थिंक गेटिंग अ bigger goal is very important. मैंने ये गलती किया था कि मुझे 11, 12 में था कि IIT अगर घुस जाएंगे तो life set हो जाएगा, just like many people. But वहाँ पे आप वहाँ पहुँचोगे तो पहुँच जाके आप सोचो ना, माउंट एवरेस्ट में आप क्लाइंब करना चाहता हूँ, टॉप पे पहुँच गए, अब क्या करोगे? अब ऊपर तो जगह ही नहीं है, आप फिर नीचे ही जाओगे या तो आप बैठे रहोगे। ठीक है, तो बहुत एग्जॉर्बिटेंट अगर आप सोच लोगे और उसको प्रेशर की तरह मत लोगे, क्योंकि कुछ लोग आप प्रेशर में आ जाते हैं कि भाई मैं ये कर नहीं पा रहा हूँ और डिप्रेशन में चले गए। दैट्स Not something I can relate to particularly, but आपको पहले तो बड़ा सोचना ही पड़ेगा, नहीं तो कुछ होगा ही नहीं। फर्स्ट तो आप वो स्टोरी नहीं सेल कर पाओगे, VC के पास जा रहे हो विद अ वेरी स्मॉल ड्रीम, वो इज नॉट इंटरेस्टेड। जैसे अभी हमारा टारगेट है कि आप जैसे बोले इफ चेंजेस बिकम यूनिकॉर्न, हमारा टारगेट है 2-3 साल में करना, एंड दैट्स पॉसिबल इन वेब 3। हम वैसे ही काम करते, अब अगर यूनिकॉर्न भी नहीं पहुंचे, वी नो विल रीच समवेयर व्हिच वी कुडंट हैव इन ड्रीम्ड ऑफ राइट कपल ऑफ इयर्स बैक। जैसे इवन ड्रॉपिंग आउट ऑफ कॉलेज हमारे घर वालों के लिए भी था कि भाई आज फंडिंग आया तो आज छोड़ दिया, बट मेरे लिए आज नहीं था ना, मेरा तो 6-7 महीने पहले से हम सोच रहे कि यही होने वाला है, बहुत पहले देख चुके थे, फिर जाके वो फाइनली हुआ कि हाँ दिस इज द रियलिटी। तो फर्स्ट पॉइंट यही होगा कि कॉलेज में 99% ऑफ पीपल विल फॉलो अ पाथ, जो गलत नहीं है, बिकॉज वी नीड डेवलपर्स, वी नीड पीपल टू वर्क इन एमएनसीज, बट अगर 99% ऑफ द पीपल इज वर्किंग इन अ डायरेक्शन तो वो दैट माइट नॉट बी द बेस्ट डायरेक्शन फॉर यू। तो दैट इज ऑल्सो यू शुड अंडरस्टैंड कि आप पहले देखो कि आपका अच्छा क्या लगता है, मतलब फॉलो योर पैशन वाला बुलशिट मैं नहीं कह रहा हूँ, बट डेफिनेटली आपको खुद से बहुत लोगों को पता है कि जैसे मेरा एक दोस्त पूछा था कि मुझे किस में बिल्ड करना चाहिए, बोला था कि यू शुड अंडरस्टैंड अगर 1000 बच्चे एक रूम में, ठीक है, उस 1000 बच्चों में से अगर सारे उस पर्टिकुलर फील्ड में कुछ बनाए, why you should be the top maybe 1% of people, आपका वो advantage क्या है? या तो हो सकता है आपका जैसे ज्वेलरी बिजनेस है, आपका पापा का ज्वेलरी में इंडस्ट्री एक्सपीरियंस है तो इसलिए होगा, या आप अच्छा बहुत कोडिंग करते हो तो आप AI में घुस गए, so there should be a like unfair advantage you are facing। मुझे ये था कि मुझे पता है मेरे बैच में 1000 बच्चे हैं तो उसमें से 10 लोगों को वेब 3 के बारे में नहीं पता, फिर वेब 3 में पता होगा 1-2 बच्चे को, तो फिर वो कनेक्शन बहुत नहीं था उस टाइम पे, बट जो भी था दे डू नॉट इवन हैव दैट। तो मुझे एक अनफेयर एडवांटेज था कि मेरे आसपास अगर 1000-2000 बच्चे होंगे, वो लोग अगर सेम चीज करने जाएंगे उससे बेटर तो मैं कर दूंगा। फिर आप वो एक्सटेंड कर दो कि पूरे इंडिया में कर रहे हैं, अब यहाँ पे तो कंपटीशन ही एकदम ग्लोबल हो जाता है, सो एनीवन कैन स्टार्ट ऑफ, बट प्लीज सैंपल साइज छोटा कर दो, 1000 में से तो यू शुड बी द टॉप 10, तो दैट शुड बी द फर्स्ट। पहले ढूंढो कि भाई मुझे इसमें ऐसा लगता है कि आई कैन ऐड द मोस्ट वैल्यू, और यहाँ पे आई बीट ऑल माय फ्रेंड्स और कोलीग्स जो भी है पास, कोई मुझे बीट नहीं कर सकता, देन यू स्टार्ट समथिंग, और देन यू शुड एक्चुअली गेट गोइंग। और फिर ऐसा नहीं कि आप जिसे स्टार्ट करोगे यू लैंड अप इन दैट, बट हैव अ बिग गोल कि मुझे बहुत बड़ा कुछ कर देना है इस सेक्टर में,
एंड जस्ट स्टार्ट मेकिंग स्मॉल स्टेप्स टुवर्ड्स दैट. और फिर वही है कि बहुत लोग, मैक्सिमम लोग सपोर्ट नहीं करेंगे, मतलब अभी तक वैसे घर वाले भी बहुत सपोर्ट नहीं करते, एंड आई एम फाइन विद दैट. मुझे नहीं लगता कि अब सक्सेसफुल हो जाएगा देन दे विल बी हैप्पी विद इट. ये सबको सब कुछ समझ में आना भी नहीं चाहिए ना. अब सब कुछ समझ में आ गया देन यू आर डूइंग वेरी इजी स्टफ. मैं सोचता हूं कि मैं 10 लोगों को बोल कुछ कुछ समझ में नहीं आया तो देन इट्स वेरी डिफिकल्ट. ठीक है, अच्छी बात है, वो लोग कर भी नहीं पाएंगे उसमें. तो वही है, फर्स्ट तो ये रहेगा एडवाइस की डोंट फॉलो द हर्ट. दूसरा मुझे लगता है बहुत इंपॉर्टेंट है एक सही मेंटर का, राइट. आप जब आगे बढ़ते हो इन लाइफ, तो स्पेशली अगर आप कॉलेज में हो जाते हो, थोड़ा मुझे लगता है लोग पेस कम कर देते हैं क्योंकि सबको वही जॉब चाहिए होता है और फिर लाइफ इज गुड, राइट. तो मैंने ये पर्टिकुलरली ऐसे फॉलो किया है. मैं बाद में इन रिट्रोस्पेक्ट आई ट्राई टू अंडरस्टैंड की मेंटालिटी क्या था. सो आई ऑलवेज ट्राई टू क्रिएट अ वर्जन ऑफ मी जो हु इज नॉट एक्चुअली यू नो गिविंग अप एनी ऑफ द बैटल्स ही इज लुकिंग फॉर. जैसे अगर मैं आज स्टार्ट करूँ, आई एम नॉट कंपेयर विद यू और मेरा को फाउंडर, मैं उससे दुश्मनी नहीं करूंगा कि भाई मुझे इससे बेटर होना है. फिर एक टॉक्सिक हो जाता है कभी कभी कि मुझे ऐसे आई एम कंपेयरिंग विद समवन. बट आप खुद से कंपेयर करो ना, आप एक रेप्लिका बना लो अपना, अपने आप का ही, ठीक है. एंड यू फाइंड कि यार ये अगर होता, एंड ही इज नॉट लेजी, ही इज नॉट स्किपिंग. जैसे जिम भी वैसे ही स्टार्ट किया था, पहले मेरा भी शेड्यूल बहुत फक्ड अप था, तो मैं ऐसे सोच रहा था कि हाँ ये विल गो टू द जिम एवरी सिंगल डे, ठीक है, वो ही विल बी टोटली मनी माइंडेड इन मोस्ट ऑफ द टाइम्स एंड लुकिंग टू बिल्ड द बिजनेस. सो आप ऐसा एक वर्जन क्रिएट कर दो हु डजंट एक्चुअली फेल, और फिर कंपेयर करो कि अगर आप ही इज बीटिंग यू इन एवरी डे, फिर आप थोड़ा थोड़ा करके लेवल अप करते हो. तो ऐसे एक अगर कंपटीशन रहता है ना हेल्दी रेगुलरली, आप देन यू स्टार्ट इंप्रूविंग. ये बहुत सही चीज, बहुत सही टिप आप बताया. मतलब अभी इमेजिन कर ही रहा था मैं, मतलब थोड़ा सा क्लिक हुआ कि काफी सही ये स्ट्रेटजी है जो आप यूज. या दैट्स व्हाट आई फेल्ट द बेस्ट, क्योंकि मुझे पर्टिकुलरली कॉलेज में ऐसे मतलब कंपटीशन के लिए तो नहीं मिला कि कोई स्टार्टअप नहीं बना रहा था. अगर मैं हवा हवा में किसी को, मतलब आप लोग एलन मस्क, मतलब कोई भी फाउंडर को फॉलो करते, मैं ऐसे फॉलो किसी को नहीं करता हूँ एक्सेप्ट एंड्रयू टेट का मैं बहुत बिलीवर हूँ. बाकी आई एम लाइक ठीक है, मुझे ऐसे गॉड की तरह मैं फॉलो कर रहा हूँ ऐसे नहीं होता मुझसे. तो आई एम लाइक तो फिर क्या किया जाए, सो दैट आई फाइंड समवन टू कंपेयर विद, क्योंकि सबका बिगिनिंग अलग है. अब मेरा अपब्रिंगिंग अलग, सराउंडिंग अलग था, मेरा पाथ अलग है. तो इफ आई इवन कंपेयर विद एनीवन, कंपेयर करूँ अगर, तो मैं फ्रस्ट्रेटेड रहूंगा या इट्स नॉट अ हेल्दी कंपटीशन. बट मैं अगर सेम मतलब इनपुट दूँ कि पेरेंट्स भी सेम है, सराउंडिंग्स भी सेम है, रिसोर्सेज सेम है, एंड इफ देन यू कंपेयर, फिर वो अनफेयर नहीं होता, इट्स फेयर कंपटीशन. बस ये है कि यू आर लेजी, यू डू नॉट वांट टू वर्क एवरी टाइम, विच इज फाइन समटाइम्स, बट इट्स अ हेल्दी कंपटीशन. तो वैसे पैरेलल में आप ड्रॉप करो तो सेम इनपुट, सबका डिफरेंट आउटपुट हो रहा है, जस्ट बिकॉज अंदर फंक्शन अलग चल रहा है, राइट, बिटवीन द राइट. तो दैट हैज बीन पार्ट ऑफ इट. दैट इज द सेकंड एडवाइस कि आप ऐसे क्रिएट कर सकते हो मेंटल मॉडल जहाँ पे आप थोड़ा स्ट्राइव हार्डर करोगे और रेगुलरली करोगे, हर एक डोमेन में करोगे. मैंने स्टार्टअप से स्टार्ट किया, अभी मैं सारी चीज में उसको रिप्लीकेट करना चाह रहा हूँ जो भी मेरे गोल्स है, राइट. एंड थर्ड ये रहेगा कि जो मैं बोल रहा था एक्सटेंशन ऑफ मेंटरशिप और एक फ्रेंड, एक तो आपको वो चाहिए जो आपको गाइड करे, ठीक है, क्या करना है, कब करना है, राइट, दैट इज वन पॉइंट. एंड सेकेंड आपका यू हैव टू हैव द सर्किल जो आपके साथ करे, विच इज बेसिकली द टीम इन दिस केस, क्योंकि अकेले आप तो कुछ कर नहीं पाओगे, ठीक है, अकेले कैसे दुनिया हिलाओगे, मतलब उसके लिए या तो आप बहुत एक्सेप्शनल कोई चाहिए होगा, या तो आप रिसर्च करो, फिर हो सकता है कि आप बैठ के रिसर्च करो, बट उसमें फिर जल्दी नहीं कर सकते. Right. जल्दी करना है आप टू अलाइन पीपल विद द सेम विजन, कि 10 लोग है, दे आर लिविंग देयर ओन सेपरेट लाइफ, जिनका अलग गोल्स है, बट आप सबको एक डायरेक्शन में बोलते हो कि आप चलो इस डायरेक्शन में चलो. तो उसके लिए फर्स्ट आपको डायरेक्शन क्लियर होना चाहिए, जो आप आपका कोफाउंडर जो भी है वो देगा विद द गाइडेंस ऑफ अ मेंटर, विच आई फील अ लॉट इम्पॉर्टेंट नाउ. लाइक वी गॉट राइट मेंटर्स एट डिफरेंट पॉइंट्स जो अच्छे से गाइड किए हमें. फिर आपका वो दोस्त होना चाहिए जिसके लिए कोफाउंडर, जिसके साथ आप काम कर रहे हो, और फिर वो टीम आपको बहुत अच्छे से क्यूरेट करना पड़ेगा. उसमें टॉक्सिसिटी नहीं हो फालतू का कि बस सैलरी के लिए नहीं आ रहे, क्योंकि आप अगर सैलरी के लिए तो इट विल फॉल अपार्ट वन डे व्हेन समवन विल गिव अ बिगर सैलरी. सो दैट इज द मेन स्टफ आई विल या कंक्लूड. एब्सोल्युटली फैंटास्टिक.
काफी काफी सही लगा आज आपसे बात करके, और आई होप कि हमारे ऑडियंस को भी बहुत ज्यादा इंसाइट्स मिली होंगी इस पॉडकास्ट से। और प्लीज चेक आउट चेन रिस्क, हमारा आरका भाई का स्टार्टअप है, और उसे यूनिकॉर्न बनते हुए देखने का बहुत ऐसा लग रहा है कि यूनिकॉर्न बनेगा 2-3 साल में। एंड सो या थैंक यू आरका भाई फॉर ज्वाइनिंग, थैंक यू सो मच।